So it's 6:30 in the morning. I'm starting from Ludhiana. आज का मेरा डेस्टिनेशन होगा पत्नी टॉप विच इज़ इन जम्मू एंड कश्मीर. यहाँ से 8 घंटे बाय रोड दिखा रहा है गूगल. सो दैट मीन्स अगर गूगल 8 घंटे दिखाए तो आपकी ब्रेक्स के साथ 9 to 10 आवर्स. तो अभी थोड़ा दूर ही आया हूँ फ्रॉम लुधियाना एंड सरप्राइजिंगली ये इंजन चेक लाइट शुरू हो गई है. I'll have to check ये क्यों आ रही है और इसके लिए you need something called a diagnostic tool जो कि मेरे पास नहीं है. ये सब मैकेनिक्स और वर्कशॉप्स के पास रहता है. So I'll get it checked. Otherwise अभी के लिए I'm visually going to check कि क्या कुछ ऑयल लीक कुछ ऐसी गड़बड़ ना हो. So, बारिश होनी शुरू हो गई. आई एम नियरिंग पठानकोट और पठानकोट से फुट हिल्स भी शुरू हो जाएंगे एंड इट विल बिकम मच मोर सीनिक. सो गाइस यू हैव टू सी दिस. ये एक जायंट एक रॉक, इसमें कोई जोड़ नहीं, बड़ी सी एक रॉक है. इट्स कॉल्ड मोनोलिथ. बड़ी इंटरेस्टिंग टोपोग्राफी है. आई एम इन सांबा. ये देखो इट्स वन बिग जायंट रॉक. कहीं जोड़ नहीं है बीच में. वेरी इंटरेस्टिंग. और बारिश रुक गई सो आई एम नॉट दैट वरिड नाउ क्योंकि आगे रामबन करके जगह है, वहाँ पे लैंडस्लाइड्स हो सकती हैं, हुई भी हैं बारिश में. सो रामबन से पहले कम से कम नहीं तो 1 घंटे का जाम है. उसका कारण है ये सामने इफ यू कैन सी द हिल, उसकी पूरा लैंडस्लाइड हो रखा है. दिस इज़ अ वेरी डेंजरस प्लेस वी आर स्टक इन. ऊपर से पत्थर गिर रहे हैं नॉन स्टॉप. किसी ना किसी के तो बजने वाला है आज. छोटे छोटे बड़े बड़े सब तरह के पत्थर गिर रहे हैं. मैं थोड़ा गैप रख के चलूँगा अगली गाड़ी से ताकि अगर मेरे ऊपर आ रहा हो कोई तो आगे पीछे किया जा सके. तो देखो उधर पत्थर गिर रहे हैं नॉन स्टॉप पत्थर गिर रहे हैं. और इन्होंने तभी इतनी बड़ी इधर दीवार बनाई है लाइक अ बैफल. तो ये लोहे की बीम्स सरिये के ऊपर कितने पत्थर टिके हुए हैं. ये सब ऊपर से गिरे हैं और ये गाड़ियों को बच सकते थे लेकिन ये सरिये ने अरेस्ट किया है इसको. सो ये है वो जगह जहाँ पर दूसरी सबसे बड़ी लैंडस्लाइड आई थी. सो अभी मैंने बनिहाल क्रॉस किया और बनिहाल टोल पे पुलिस वालों का पोस्ट है, चेक पोस्ट, और उन्होंने बोला आगे नहीं जा सकते बिकॉज ऑफ सिक्योरिटी रीज़न. आप यहीं पे रात गुजारिए. यहाँ पे कुछ गेस्ट हाउस हैं और कुछ मंदिर है, वहाँ सो जाइए. सो फिगरिंग आउट व्हाट टू डू. मेरे पास टेंट है बट टेंट पिच करने की जगह भी होनी चाहिए. बैंड बज गई यार. अब यहाँ पे रुकना पड़ेगा रोड साइड. लाइक होम स्टेज हैं और वो होम स्टेज सब चेक किए और वेरी नॉट अप टू द मार्क. और आई चेक द मैप, देयर इज नो अल्टरनेटिव टू दिस हाईवे. इधर नदी है, नदी के उस पार एक हाईवे गया है लेकिन फिर वो बहुत ही लंबा गांव के बीच में से होके जाता है which of course shouldn't be safe. या तो गाड़ी पंक्चर हो गई, कुछ हो गया. It's not safe, so I don't know. तो रात कहाँ गुजारी I can't tell you. लेकिन आज सुबह उठा और ये नज़ारा है डल लेक का. कल रात को एनीवे मैं श्रीनगर पहुँच गया था एंड अभी सुबह सुबह श्रीनगर से निकला हूँ. सुबह तो नहीं हुई एक्चुअली, दोपहर हो गई ऑलमोस्ट. और
जम के बारिश हुई है। आज का डेस्टिनेशन है मेरा कारगिल। तो कारगिल पहुंचने को मुझे कम से कम नहीं तो 6 से 7 घंटे लगेंगे। और यहाँ पे लोगों को बड़ी जल्दी है यार। ये है डल लेक। एक बहुत बढ़िया ग्रोसरी स्टोर मिला यहाँ पे श्रीनगर में। इट्स वेरी नाइसली मेड और लुक्स लाइक कि इसके पास सब मिल जाएगा। आई कैन पिक अप माई आमंड मिल्क और खाने पीने का बेसिक सामान। इंटरेस्टिंग एक ट्रक मिला जिसके पीछे लिखा है माई हार्ट इज रिस्पेक्ट यू बिकॉज यू आर इंसीडियस। ये जो सब है ये अमरनाथ यात्रा के जो भी श्रद्धालु आ रहे हैं उनका अरेंजमेंट है शायद रहने वहने का। That's the valley. This is where I stayed. आज आसमान क्लियर हो गया। तो अच्छी खासी बारिश हो रही है बाहर। मैं हूँ लामा यूरू के आसपास कहीं। नीचे वैली देखो। जनरली इतनी बारिश मैंने यहाँ पे कभी नहीं देखी। जब भी हुई है इट्स हार्डली लाइक फ्यू ड्रॉप्स हियर एंड देयर और फिर रुक जाती है। इट्स सो इंटरेस्टिंग। कैन यू सी? मैं ये जानना चाहता हूँ ये आर्टिलरी गन ऊपर कैसे चढ़ाई इन्होंने। पीछे बेचारी आंटी हैं अपने बच्चे को लेकर धूप में खड़ी थी तो मैंने इनको लिफ्ट दी। लेकिन अब जहाँ मैं एंटर कर रहा हूँ आई कैन टेक हर देयर। सो आई टोल्ड हर कि आप अपना यहाँ से हाईवे से कुछ भी लिफ्ट पकड़ के या बस पकड़ के चले जाएं। बट मुश्किल है बच्चे के साथ और साथ में एक बैग। इट्स वेरी डिफ़िकल्ट। एनीवे दैट्स द वे ऑफ लाइफ है। पीपल गो थ्रू हार्डशिप। और अभी मैं पहुँच चुका हूँ ले टाउन घूमेंगे। कुछ इंटरेस्टिंग जगह है मालूम है मुझे ले टाउन में। वील गो देयर एंड या